आधा दूध इस होल में डाल देता है और फोन करके पूछता है कि दूध जा रहा है, तो ये बोलता है हाँ दूध आ रहा है। फिर आधे दूध बचता है तो ये दूध ले जाकर मालिक को देता है। तो मालिक बोलता है आज भैंस ने इतने ही दूध किया? तो ये आदमी बोलता है हाँ। तो ये आदमी बाहर आ जाता है और अपने दूध में कुछ और पानी डाल देता है और उस दूध को ज्यादा कर देता है। इधर ये आदमी इस मालिक को सच सच बता देता है कि तुम्हारा वो भाई राजू है जो दूध को चोरी कर रहा है। मालिक बोलता है ठीक है, मैं कल जाकर उसको देखता हूँ। तो ये मालिक अपने घर कुछ देर पहले पहुंच जाते हैं और ऊपर से जाकर देखने लगते हैं कि ये राजू क्या क्या करता है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मम्मी पापा के लिए तो आप लोग बहुत लाइक करते हैं, लेकिन आज देखते हैं इस बूढ़ी दादी जी के लिए कौन कौन वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है और कमेंट में दादी जी लिखता है। तो दोस्तों डेली की तरह फिर राजू ने वैसा ही करता है। तो ये मालिक आके पकड़ लेता है और बोलता है कि इस मंथ का तनख्वाह तेरा कट गया है।